नमस्कार, मेरा नाम है श्वेता अरोड़ा और आज मैं बनाने जा रही हूँ केले और दही का श्रीखंड। ये है इंग्रेडिएंट्स। हमने 1 कटोरी दही ले ली है, थोड़ा सा दूध, गुड़ और केला। सबसे पहले मिक्सी में दही डालेंगे। दही तकरीबन 250 ग्राम है। अब हम इसे मिक्सी में चला लेंगे। मिक्सी खोल ली है। अब हम इसमें दूध डालेंगे, केला, गुड़, सभी सामग्री डाल दी है। अब हम मिक्सी को चलाएंगे। केले का श्रीखंड तैयार है। प्लीज मेरी वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करें।